Good morning, student. This is Rubina, assistant professor in fashion department, Rai University, Ahmedabad. Today my topic is textile introduction and classification of fiber yarn. So what is textile? Without textile we are not able to create any kind of design. So textile is the base in fashion designing. So the textile industry in India, traditionally after agriculture, is the only industry that has generated huge employment for both skilled and unskilled labor in textile. The textile industry continues to be the second largest employment generating sector in India. It offers direct employment to over 35 million in the country. जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है इंडिया की वो बहुत वास्ट है और एक बहुत ही ज़्यादा संख्या में लोगों को एम्प्लॉयमेंट्स मिल रहा है टेक्सटाइल इंडस्ट्री की वजह से. सो इंडिया का जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है एंड कॉटन में इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री सबसे आगे है वर्ल्ड में एंड सिल्क ऑल्सो. The archaeological surveys that study have found that the people of Harappa civilization knew weaving and the spinning of cotton 4000 year ago. References to weaving and spinning material is found in the Vedic literature also. जो टेक्सटाइल है इंडिया का ऐसा नहीं है कि वो अभी से स्टार्ट हुआ है, 1920 सेंचुरी से स्टार्ट हुआ है. बहुत पहले से लोग हरप्पा संस्कृति जब थी या इजिप्ट पीरियड, गुप्ता पीरियड तब था, तब से ही टेक्सटाइल इंडिया में तब से चलती आ रही है. तभी से लोगों को पता है वीविंग क्या होता है, निटिंग क्या होता है. वीविंग इज़ द काइंड ऑफ इट्स अ टाइप ऑफ मेकिंग अ फैब्रिक. So there was textile trade in India during the early century. A block printed is a kind of printing like हमारे पास दो वुडन के एक छोटे ब्लॉक होते हैं जिसपे हम कलर इंसर्ट करते हैं. कलर इंसर्ट करने के बाद हम उसको किसी भी फैब्रिक पे उसको पेस्ट करते हैं. सो जब हम उसको उठाते हैं तो एक बहुत अच्छा डिज़ाइन हमारे सामने आता है. सो दैट प्रिंटिंग इज़ अ ब्लॉक प्रिंटिंग एंड रिसिस डाइज फैब्रिक हुज ऑरिजन इज फ्रॉम गुजरात इज फाउंड इन टॉम्स ऑफ फोस्टेट इजिप्ट. दिस प्रूव दैट इंडियन एक्सपोर्ट ऑफ कॉटन टेक्सटाइल टू द इजिप्ट और द नाइल सिविलाइजेशन इन मेडिवल टाइम वर टू अ लार्ज एक्सटेंट. लार्ज क्वान्टिटी ऑफ नॉर्थ इंडियन सिल्क वर ट्रेडिड थ्रू द सिल्क रूट इन चाइना टू द वेस्टर्न कंट्री. The Indian silk were often exchanged with the archaeological survey. India is the second largest producer of fiber in the world and the major fiber production is cotton. Other fibers produced in India include silk, jute, wool and man-made fiber. 60% of the Indian textile industry is cotton based. And there has been increase in India's share of global textile trading to 7% in 5 years. See, so what is the basic fundamental of textile? There are 3 stages. First is fiber, second is yarn, and third is fabric. Fiber ko spin kiya jata hai, twist kiya jata hai, finish kiya jata hai, that converted into yarn. देन यान को वीविंग एंड निटिंग प्रोसेस की वजह से वीविंग और निटिंग से प्रोसेस किया जाता है. देन इट कन्वर्टेड इनटू फैब्रिक. सो फैब्रिक को आगे डाइंग, प्रिंटिंग या फिनिशिंग से जैसे भी उसको फाइनल टच दिया जाता है. सो दीज आर द 3 basic process इन अ टेक्सटाइल फॉर मेकिंग अ फैब्रिक. सो क्लासिफिकेशन ऑफ फाइबर कैन बी डन बाय टाइप, नेचुरल एंड मैन्युफैक्चरर. Lengthwise, short staple, long staple, continuous filament. Size, ultra fine, fine, regular, coarse. So, classification of fiber. So, there are 2 types of fiber. First is natural fiber and second is man-made fiber. So, natural fiber, cellulose fiber, protein fiber, which obtained from animal fibers and mineral fibers. So, cellulose fiber, which obtained from plants. So man-made fiber, there are many types of man-made fiber, that is a cellulose fiber, non-cellulosic fiber, synthetic fiber, mineral fiber. So first is natural fiber. So natural fiber consisting of animal and plant fiber, man-made or manufactured synthetic fibers.
So natural fiber, there are two type of natural fiber. First is animal and second is plant fiber. So animal fiber, which are obtained from animal like sheep, rabbit, camels, hairs. So wool from sheep, जो वूल फाइबर है वो शीप से मिलता है हमें. वूल फ्रॉम शीप, कश्मीर एंड मोहेयर फ्रॉम गोट्स, गोट्स हेयर्स एंड एंगोरा फ्रॉम रैबिट एंड हेयर फ्रॉम द अल्पाक्स, लामास एंड कैमल्स आर कॉमनली यूज्ड इन टेक्सटाइल. शिमरिंग सिल्क फ्रॉम कैटरपिलर कोकोन्स इज लॉन्गर एंड नॉट एज इजीली शेड. ट्रायंगल स्ट्रक्चर स्कैटर्स लाइट लाइक अ प्रिज्म. So these are the sheep and जो इनके हेयर से ही हम क्या करते हैं, फाइबर को प्रोसेस करके उसको यार्न में कन्वर्ट करते हैं. सो सबसे पहले जो बेसिक होता है इनके हेयर से हम फाइबर बनाते हैं. देन सेकेंड नेचुरल फाइबर इज प्लांट्स फाइबर मेड ऑफ द पॉलीमर सेलुलोज विच आर ऑब्टेन फ्रॉम द प्लांट्स like cotton, jute, linen. So these all are the plant fiber. So seeds, fruits, stems and leaves which are obtained from seeds, fruits, stems and leaves. So these are the plant fiber. So these are the qualities of plant fiber. Can absorb water. अगर हम देखते हैं, हम गर्मियों में कॉटन पहनना ज़्यादा पसंद करते हैं रादर देन सिल्क या अदर मटेरियल, बिकॉज कॉटन की जो एब्जॉर्बेंसी होती है वो बहुत अच्छी होती है. एंड कॉटन इज़ ऑल्सो ए नेचुरल फाइबर विच आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम प्लांट्स. सो कैन एब्जॉर्ब वाटर, आर इज़ॉल्युबल इन वाटर, आर वेरी रेसिस्टेंट टू डैमेज फ्रॉम हार्श केमिकल, कैन ओनली बी डिसॉल्व बाय स्ट्रॉन्ग एसिड, कैन बी कॉमन एट क्राइम सीन्स बिकॉज दे बिकम ब्रिटल ओवर टाइम. सो नेक्स्ट इज प्लांट फाइबर. कॉटन फ्रॉम सीड पॉड इज द प्लांट फाइबर मोस्ट कॉमनली यूज इन टेक्सटाइल. इंडिया में कॉटन बहुत ज़्यादा होता है और कॉटन की क्रॉप्स भी बहुत ज़्यादा होती है. और कॉयर फ्रॉम कोकोनट इज ड्यूरेबल. हेम्प जूट एंड फ्लेक्स फ्रॉम स्टेम्स ग्रो इन द बंडल. फ्लेक्स इज द मोस्ट कॉमन फाउंड इन लीनन. जो हमारा लीनन फैब्रिक होता है, लीनन जो हमारा फाइबर होता है, दैट इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द फ्लेक्स. तो फ्लेक्स इज द काइंड ऑफ फाइबर. सो मनीला एंड फ्लेक्स इज द काइंड ऑफ प्लांट्स. मनीला एंड सीसल फ्रॉम लीव्स deteriorate more quickly. Manila is from abaca leaves related to the banana tree. So cotton, many cotton are also blended with other natural fiber such as linen for particular properties. Cellulose fiber from balls, seed pods growing on bushes. Comfortable, soft and durable, porous or leaky, cool to wear. Environmentally friendly cotton can be grown in a range of colors. Cottons जो है वो हमारा एक natural fiber है जिसकी absorbency बहुत अच्छी होती है, जो कि summers में cotton पहनना सब अच्छा होता है क्योंकि उसकी absorbency बहुत अच्छी होती है और जो उसकी feel होती है वो soft and durable. हम उसको किसी भी color में easily dye कर सकते हैं. और so that is these are the properties of cotton fiber. And second is flax, that is also a natural fiber. So flax is the fiber name and the linen is the fabric name. The linen ka jo fabric banta hai wo hum flax fiber ko process karke, twist karke, spinning karke usko then yarn mein convert karte hain. Yarn ko fir weaving and knitting process se convert karke hum usko ek fabric banate hain. So that fabric known as linen fabric. सो आजकल अगर हम देखा जाए तो लीनन की जो शर्ट्स हैं वो बहुत ट्रेंड में हैं और उसमें कहीं कहीं स्लब होता है और उस फैब्रिक की एब्जॉर्बेंसी बहुत अच्छी होती है. सो नेक्स्ट इज वर्ल्ड ओल्डेस्ट टेक्सटाइल फाइबर. जो हमारा फ्लेक्स या लीनन है वो वर्ल्ड का सबसे पुराना फाइबर है लाइक अ कॉटन. सेलुलोज फाइबर फ्रॉम स्टेम ऑफ द फ्लेक्स प्लांट, ऑब्टेन फ्रॉम फ्लेक्स प्लांट.
सेकेंड इज स्टिफ रिंकल्स, हम उसको मुट्ठी में लेके हल्का सा क्रश करेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा रिंकल्स आ जाते हैं एकदम से. बट एब्जॉर्बेंसी इज ऑल्सो वेरी गुड, वाटर एब्जॉर्बेंसी इज वेरी गुड ऑफ द लिनन. सेकेंड इज एब्जॉर्बेंट, लीकी कूल टू वेयर इन अ हीट, इसलिए लिनन को भी लोग समर्स में पहनना बहुत पसंद करते हैं. एंड सेकेंड अदर यूजेज डिश टॉवल्स, टेबल क्लॉथ, डिश टॉवल्स, बिकॉज इसकी एब्जॉर्बेंसी अच्छी होती है. सो जो हमारा लिनन का फैब्रिक है और इस फाइबर का यूज़ हम डिश टॉवल्स बनाने में यूज़ करते हैं, टेबल क्लॉथ्स में हम इसका यूज़ करते हैं. सो सेकेंड, सो सी दिस इज द कॉटन इन अ प्लांट एंड आफ्टर दैट दैट इज स्पिनिंग एंड ट्विस्टिंग दैट इज कन्वर्टेड इन टू यार्न. फाइबर क्लासिफिकेशन नेचुरल फाइबर, थर्ड वन इज, फर्स्ट इज एनिमल, सेकेंड इज प्लांट फाइबर एंड थर्ड इज मिनरल फाइबर, दिस इज ऑल्सो नेचुरल फाइबर. एंड फाइबर ग्लास इज अ फाइबरस फॉर्म ऑफ ग्लास. एस्बेस्टस इज अ नेचुरली अकरिंग मिनरल विद अ क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, वेरी ड्यूरेबल, दीज आर द प्रॉपर्टीज, वेरी ड्यूरेबल, पाइप कवरिंग, ब्रेक लाइनिंग, सीलिंग लाइन, सॉरी सेलिंग टाइल्स, फ्लोर टाइल्स, फायर रेजिस्टेंट वर्क क्लोथ्स, सिंगल्स, शेडिंग एंड इंसुलेशन. और मिनरल फाइबर्स जो है वो बेसिकली ऐसे फैब्रिक को बनाने के लिए यूज़ किया जाता है जो हम कई बार फायर रेजिस्टेंट, जो उस टाइम जो वो कॉस्ट्यूम पहनते हैं वो एक मिनरल फाइबर से ही बना होता है जो कि हीट को या आग को जल्दी से कैच नहीं करता. सो अंटिल द 19th सेंचुरी ओनली प्लांट एंड एनिमल फाइबर वर यूज टू मेक क्लोथ्स एंड टेक्सटाइल. हाफ द प्रोडक्ट प्रोड्यूस टूडे आर आर्टिफिशियली प्रोड्यूस्ड. रीजनरेटेड फाइबर और पॉलीमर्स, पॉलीमर्स आर मोनोमर्स जॉइंट टूगेदर. आर्टिफिशियली प्रोड्यूस्ड फाइबर इंक्लूड रेयन, एसीटेट, नायलॉन, एक्रेलिक एंड पॉलीएस्टर्स. सो दीज ऑल द सिंथेटिक फाइबर्स. सो पहले क्या था, हम लोग जो नेचुरल फाइबर हैं हमारे, हम उनका यूज़ ज़्यादा करते थे. लेकिन आज की डेट में नेचुरल फाइबर में कुछ लूपहोल्स भी थे, काइंड ऑफ लाइक उसमें रिंकल्स बहुत जल्दी पड़ जाते थे, कलर निकलना शुरू हो जाता था. तो अब आज की डेट में क्या है, सिंथेटिक फाइबर का यूज़ होता है, लेकिन कुछ हम नेचुरल फाइबर की क्वांटिटी लेके सिंथेटिक केमिकल इसको ट्रीट करते हैं. सो जो क्वालिटी आती है उस फाइबर की, फैब्रिक की, दैट इज़ अ गुड. सो जो वो लूपहोल्स से कि कलर निकलना और रिंकल्स पड़ जाना वो सब नहीं है. सो सिंथेटिक फाइबर, फाइबर क्लासिफिकेशन सिंथेटिक आर्टिफिशियली प्रोड्यूस फाइबर. रीजनरेटेड फाइबर डिराइव्ड फ्रॉम सेलुलोज. रेयन इज द मोस्ट कॉमन ऑफ दीज टाइप ऑफ फाइबर. इट कैन इमिटेट, डुप्लीकेट नेचुरल फाइबर बट इट इज स्ट्रॉन्गर. रेयन फैब्रिक हमने देखा हो, आजकल बहुत ट्रेंड में है रेयन फैब्रिक, उसका जो स्टफ़ होता है उसकी ड्रेपेबिलिटी जो होती है एकदम स्मूथ होती है. अगर हम उसको ऐसे हैंग करते हैं फैब्रिक को तो जो उसकी ड्रेपेबिलिटी एकदम स्मूथ जाके गिरती है. और यस, इट इज़ ऑल्टो स्ट्रॉन्ग. फैब्रिक की जो स्ट्रेंथ होती है वो मतलब स्ट्रॉन्ग है, बहुत ड्यूरेबल होता है. नेक्स्ट इज सिंथेटिक पॉलीमर फाइबर्स. पेट्रोलियम इज द बेसिस ऑफ दीज फाइबर एंड दे हैव वेरी डिफरेंट करेक्टरिस्टिक फ्रॉम अदर फाइबर्स. दे हैव नो इंटरनल स्ट्रक्चर एंड अंडर मैग्निफिकेशन दे शो रेगुलर डायमीटर्स. सेकेंड फाइबर क्लासिफिकेशन नायलॉन. थर्ड वन इज नायलॉन, एग्जाम्पल ऑफ सिंथेटिक पॉलीमर फाइबर, पॉलीएस्टर, फाउंड इन अ पोलार फ्लीस, प्रिंकल रेजिस्टेंट एंड नॉट इजिली ब्रोकन डाउन बाय लाइट और कंक्रीट एसिड, एडेड टू नेचुरल फाइबर फॉर स्ट्रेंथ. जब भी हम सिंथेटिक फाइबर बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, सो उसमें नेचुरल फाइबर जरूर मिक्स होता है. जैसे कि अभी पॉलिएस्टर में भी हम नेचुरल फाइबर की नेचुरल फाइबर मिक्स करते हैं क्योंकि नायलॉन को या पॉलिएस्टर को स्ट्रेंथ देने के लिए. सो उसमें हम अपना नेचुरल फाइबर मिक्स करते हैं. नायलॉन ईजिली ब्रोकन डाउन बाय लाइट एंड कंक्रीटेड एसिड, अदरवाइज सिमिलर टू पॉलिएस्टर. एक्रेलिक इनएक्सपेंसिव, टेंड्स टू बॉल ईजिली एंड यूज एज एन आर्टिफिशियल वूल और फर. ऑल्फिन हाई परफॉर्मेंस, क्विक ड्राइंग एंड रेसिस्टेंट टू द वेयर. अ
अब नेचुरल एंड सिंथेटिक फाइबर्स में क्या कंपैरिजन है, मतलब क्या नेचुरल फाइबर में क्या प्लस पॉइंट है और सिंथेटिक में क्या? सो मैन मेड फाइबर आर नॉट डैमेज्ड बाय द माइक्रो ऑर्गेनिज्म लाइक नेचुरल फाइबर. मैन मेड फाइबर कैन डिटर्ड इन ब्राइट सनलाइट एंड मेल्ट एट अ लोअर टेम्परेचर देन नेचुरल फाइबर. सो दीज आर द कंपैरिजन. लाइक आपका वूल सरफेस स्केल मे बी विजिबल होलो और पार्शियल होलो कोर एंड फाइबर अप टू 3 inch एज लॉन्ग टैपरिंग टू अ फाइन पॉइंट वेरी वाइडली एंड क्रॉस सेक्शन शेप एंड डायमीटर. सो जनरली स्ट्रेट टू जेंटल कर्व्स यूनिफॉर्म इन डायमीटर मे हैव सरफेस ट्रीटमेंट दैट अपीयर्स एज स्पॉट स्टेन्स एंड पिट्स. सो दीज आर द फाइबर्स. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फाइबर्स? फाइबर्स को आगे प्रोसेस किया जाता है, लाइक स्पिन किया जाता है, ट्विस्ट किया जाता है, देर आर सो मैनी प्रोसेस. देन उसको एक यार्न में कन्वर्ट किया जाता है. सो आफ्टर दैट यार्न में कन्वर्ट करने के बाद हम यार्न, देर आर सो मैनी टाइप्स ऑफ यार्न लाइक स्प्लाई यार्न, केबल्ड यार्न. सो उस यार्न्स को हम डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस से, वीविंग से, निटिंग से, हम उसको फैब्रिक में कन्वर्ट करते हैं. सो नाउ द स्टेप, सेकेंड स्टेप इज क्लासिफिकेशन ऑफ यार्न. यार्न कैन बी डिस्क्राइब्ड एज अ सिंगल और वन प्लाई, प्लाई प्लाइट और फोल्डेड, और एज कोर्ड इंक्लूडिंग केबल एंड हॉशर टाइप्स. देर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ यार्न. फर्स्ट इज स्पन यार्न एंड सेकेंड इज फिलामेंट यार्न. स्पन कंपोज ऑफ शॉर्ट स्टेपल फाइबर्स दैट आर ट्विस्टेड और अदरवाइज बॉन्डेड टूगेदर फजी यार्न विद producing end. Filament yarn composed of long fiber group together or slightly twisted. Smooth filament yarn straight almost parallel fibers. जब जो हमारा फाइबर होता है हम उसको दो तरीके से डिवाइड कर लेते हैं. जो उसमें लॉन्ग स्टेबल वाले फाइबर होते हैं उसको हम अलग सेपरेट कर लेते हैं, जो हमारे शॉर्ट फाइबर होते हैं उसको सेपरेट कर लेते हैं. जब लॉन्ग फाइबर को ट्विस्ट करके हम उसको प्रोसेस करके, स्पिन करके, ट्विस्ट करके जो उसको यार्न में कन्वर्ट करते हैं, तो दीज आर द फिलामेंट्स यार्न. जो शॉर्ट फाइबर हमारे होते हैं उसको हम ट्विस्ट करते हैं, स्पिन करते हैं, देन क्रिएट अ स्पन यार्न. सो जो फिलामेंट यार्न्स हैं उसकी स्ट्रेंथ और उसकी लेंथ दोनों अच्छी होती हैं, बिकॉज उसका जो फाइबर का साइज होता है वो इक्वल होता है, अनइक्वल नहीं होता, और जो फाइबर होता है वो लेंथ ही होता है. सो ट्विस्ट स्पाइरल अरेंजमेंट ऑफ फाइबर्स अराउंड यार्न एक्सिस प्रोड्यूस बाय रोटेटिंग वन एंड वाइल्ड होल्डिंग द अदर स्टेशनरी. ट्विस्ट का एक एग्जाम्पल हम बहुत अच्छा देख सकते हैं चरखा. जैसे चरखा यूज़ होता है तो जैसे ही वो रोटेट करता है हम रुई को, कॉटन को लेके इस तरह खींचते तो वो ट्विस्ट आता जाता है. जितना ज़्यादा उसमें ट्विस्ट आएगा सो उतनी ही उसकी स्ट्रेंथ अच्छी होती है. सो स्पायरल अरेंजमेंट ऑफ फाइबर अराउंड यार्न एक्सिस प्रोड्यूस बाय रोटेटिंग वन एंड वाइल होल्डिंग द अदर स्टेशनरी बाइंड्स फाइबर टुगेदर कॉन्ट्रीब्यूट टू स्ट्रेंथ स्पेसिफाइड बाय नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ, टर्न्स पर इंच TPI को TPI बोलते हैं, टर्न पर मीटर TPM. डायरेक्शन सी, जब भी हम किसी को ट्विस्ट को अगर हम इस डायरेक्शन में, एक तो इस डायरेक्शन में हम उसको मूव करते हैं, दूसरा उस डायरेक्शन में, यानी इस तरफ ट्विस्ट किया जाता है या तो इस तरफ ट्विस्ट किया जाता है. जब हम यार्न को लेके इस तरफ ट्विस्ट करते हैं सो दैट इज नॉन एज S. सो जब हम यार्न को लेके, मे बी हम दो यार्न को लें, तीन यार्न को लें और उनको फाइबर को लेके हम इधर ट्विस्ट करते हैं सो दैट इज नॉन एज जेड. एस और जेड यार्न, सिंगल और वन प्लाई यार्न आर सिंगल स्टैंड कंपोज ऑफ फाइबर हेल्ड टुगेदर बाय एटलीस्ट ए स्मॉल अमाउंट ऑफ ट्विस्ट. सिंगल यार्न ऑफ द स्पन टाइप composed of many short fiber requires twist to hold them together and may be made with either S twist or Z twist. As we discussed previous, S, what is S twist and Z twist? Single yarn are used to make the greatest variety of fabric. Single or one ply yarn. हमने एक यार्न लिया, दो यार्न लिया. So these are the two ply yarn. So these are the two ply yarns.
सो इसमें हम छोटा छोटे फाइबर्स जो होते हैं उनको यूज़ करते हैं, लेकिन उसमें क्या करते हैं, जहाँ छोटा फाइबर आया उसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो कम हो जाती है। अगर उसमें नंबर ऑफ ट्विस्ट ज़्यादा देंगे तो उसकी स्ट्रेंथ जो है वो अच्छी हो जाएगी, बढ़ जाएगी। नेक्स्ट इज प्लाई यान। प्लाई प्लाइड और फोल्डेड यान आर कंपोज ऑफ टू और मोर सिंगल यान ट्विस्टेड टुगेदर। वेन बोथ द सिंगल स्ट्रैंड एंड द फाइनल प्लाई यान्स आर ट्विस्टेड इन द सेम डायरेक्शन द फाइबर इज फर्मर प्रोड्यूसिंग हार्डर टेक्सचर इन रिड्यूसिंग फ्लेक्सिबिलिटी। प्लाई यान्स प्रोवाइडेड स्ट्रेंथ टू हैवी इंडस्ट्रीज फैब्रिक एंड आर ऑल्सो यूज टू डेलीकेटेड लुकिंग शीर फैब्रिक्स। शीर फैब्रिक्स जो हमारे बहुत ट्रांसपेरेंट फैब्रिक होते हैं लाइक शिफोन जॉर्जेट, सो दीज आर द शीर फैब्रिक्स। सो प्लाई प्लाइड फोल्डेड यान आर कंपोज ऑफ टू और मोर सिंगल्स। जब हमने फाइबर लिया, फाइबर को ट्विस्ट किया, दैट क्रिएट वन यान, ठीक है। जब हम ऐसे ही वन यान को टू और थ्री यान्स को लेके हम उसको टुगेदर ट्विस्ट करते हैं, सो दैट इज अ प्लाई यान। वेन वी आर कंपोज ऑफ टू और मोर सिंगल यान्स, जब हमने तीन या चार सिंगल यान्स को लिया और उनको एकदम से ट्विस्ट किया, जैसे ही इसको ट्विस्ट किया, दैट क्रिएट्स अ प्लाई यान। सी दीज आर द टू प्लाई यान्स, दीज आर द थ्री प्लाई यान्स एंड दीज आर द फोर प्लाई यान्स। जब हमने यान्स के टू स्ट्रैंड्स को लेके ट्विस्ट किया, टू प्लाई यान्स, थ्री स्ट्रैंड्स को लेके ट्विस्ट किया, थ्री प्लाई यान्स एंड व्हेन फोर प्लाईज को लेके ट्विस्ट किया, दीज आर द फोर प्लाई यान्स। नेक्स्ट इज कोर्ड यान। कोर्ड यान आर प्रोड्यूस्ड बाय ट्विस्टिंग प्लाई यान्स टुगेदर विद द फाइनल ट्विस्ट यूजुअली अप्लाइड इन द अपोजिट डायरेक्शन ऑफ द प्लाई ट्विस्ट। केबल कोर्ड्स में फॉलो एन एस जेड एस फॉर्म विद एस ट्विस्टेड सिंगल्स मेड इन टू जेड ट्विस्टेड प्लाईज दैट आर द देन कंबाइंड विद एन एस ट्विस्ट और मे फॉलो एस जेड एस जेड फॉर्म। हाउएवर कोड मे फॉलो एन एस एस जेड और अ जेड जेड एस पैटर्न। कोड यान मे बी यूज एज रोप और ट्वाइन, मे बी मेड इन टू वेरी हैवी इंडस्ट्रियल फैब्रिक और मे बी कंपोज ऑफ एक्सट्रीमली फाइन फैब्रिक दैट आर मेड अप इन टू शीर ड्रेसिस फैब्रिक। जब हम कोड यान, हमारा सिंगल यान बन गया, सिंगल यान में हमने सिंगल को लेके ट्विस्ट किया, देन हमारा प्लाई यान क्रिएट हुआ, प्लाई यान, देन कोड यान। जब हम दो या दो से ज़्यादा प्लाई यान्स को लेके उसको ट्विस्ट करते हैं, दैट इज क्रिएट अ कोड यान। नेक्स्ट नोवेल्टी यान। नोवेल्टी यान इंक्लूड अ वाइड वैरायटी ऑफ यान्स मेड विद सच स्पेशल इफेक्ट एज ग्लव्स प्रोड्यूस्ड बाय इंटरनेशनली इंक्लूडिंग स्मॉल लंप्स इन द यान स्ट्रक्चर एंड मैन मेड यान्स विद वेराइंग थिकनेस इंट्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग प्रोडक्शन। नेचुरल फाइबर्स इंक्लूडिंग सम लीनन्स वूल्स टू बी वूवन इन ट्विड एंड द अनइवन फिलामेंट्स ऑफ सम टाइप ऑफ सिल्क क्लोथ आर अलाउड टू रिटेन देयर नॉर्मल इररेगुलेटरीज प्रोड्यूस इन द करेक्टरिस्टिक अनइवन सरफेस ऑफ द फिनिश्ड फैब्रिक। सो नोवेल्टी यान में क्या होता है, स्लब्स होते हैं। स्लब्स इज द काइंड ऑफ डिफेक्ट्स। जब भी हम ट्विस्ट करते हैं यान्स को, ट्विस्ट करते करते कहीं कहीं पे हमारे यान का जो टेक्सचर है अनइवन आता है। समटाइम इट्स स्मूथ, समटाइम एक उठा हुआ आता है, जो वो उठा हुआ एरिया होता है दैट इज़ अ स्लब। जो नोवेल्टी यान है मोस्टली हम एक्सपेंसिव फैब्रिक को बनाने के लिए यूज़ करते हैं और उसकी जो स्ट्रेंथ होती है दैट इज़ अ वेरी गुड। नेक्स्ट इज टेक्सचर्ड यान। टेक्सचराइजिंग प्रोसेस वर ओरिजिनली अप्लाइड टू मैनमेड फाइबर टू रिड्यूस सच करेक्टरिस्टिक एज ट्रांसपेरेंसी स्लिपरीनेस एंड द पॉसिबिलिटी ऑफ पिलिंग। फॉर्मेशन ऑफ स्मॉल फाइबर टेंगल्स ऑन अ फैब्रिक सरफेस। टेक्सचराइजिंग प्रोसेस मेक यान मोर ओपेक, इम्प्रूव अपियरेंस एंड टेक्सचर एंड इंक्रीज वार्म्थ एंड एब्जॉर्बेंसी। टेक्सचर्ड यान ऑन मैनमेड कंटीन्यूअस फिलामेंट्स मॉडिफाइड टू इम्पार्ट स्पेशल टेक्सचर एंड अपियरेंस। ऑब्वियसली जो हम टेक्सचर्ड यान्स बनाने के लिए सबसे ज़्यादा हम सिंथेटिक फाइबर का यूज़ करते हैं, जो कि हमारा मैनमेड फाइबर होता है। उससे क्या है कि हम वी कैन क्रिएट अ लॉट ऑफ वैरायटी इन सिंथेटिक फाइबर, सिंथेटिक यान।
सो जो उसमें हम हमारे पास ऑप्शंस ज़्यादा होते हैं, हम उसमें टेक्सचर्स ज़्यादा क्रिएट कर सकते हैं, वैरायटी ज़्यादा ला सकते हैं. सो जो टेक्सचर्ड यार्न बनाने के लिए हम ऑलमोस्ट सिंथेटिक या मैनमेड फाइबर का यूज़ करते हैं, जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा टेक्सचर्स क्रिएट कर सकते हैं. सो नेक्स्ट इज, सो वी कैन सी दिस इमेज, दीज ऑल आर द टेक्सचर्ड यार्न. किसी में हमने ट्विस्ट दिया, किसी में ट्विस्ट हमने जेड दिया, किसी में एस दिया. सो मतलब दीज आर द वे टू क्रिएट अ डिफरेंट काइंड ऑफ टेक्सचर्स इन अ यार्न. सो दीज आर दिस कैन. सो सम टाइम हम दो प्लाई को लेके, तीन प्लाई को लेके, स्ट्रैंड्स को लेके ट्विस्ट करेंगे. सो दैट क्रिएट अ डिफरेंट टेक्सचर्स. सो दैट वी ऑलवेज यूज अ सिंथेटिक फाइबर इन टू क्रिएटिंग अ टेक्सचर्ड यार्न. So these are the basic fundamental of textile, classification of fiber and classification of yarn. So this is the base of fashion designing. So next we may use the fabric. So thank you.